ये पोको का M3 मॉडल है और इस मॉडल में अक्सर ये मसला आता है कि ये ख़ुद ब खुद ऑफ़ हो जाता है और फिर ऑन नहीं होता, चाहे आप इसे चार्ज पर लगाए या पावर बटन प्रेस करते रहे, लेकिन ये कोई रिस्पांस नहीं देता। तो इसके लिए अमूमन दो सॉल्यूशंस है। सबसे पहला सॉल्यूशन तो ये है कि आपने जो इसकी बैटरी और LCD की कनेक्टर है उसे डिस्कनेक्ट कर देना है, उससे फिर पेट्रोल के साथ वॉश कर देना है, क्लीन कर देना है और वापस उसे कनेक्ट कर देना है। और फिर आपने अपने फ़ोन को चेक करना है कि वो ऑन होता है कि नहीं। अगर ये तरीक़ा काम नहीं करता तो फिर इसके लिए दूसरी सॉल्यूशन भी है। दूसरी सॉल्यूशन ये है कि आपने अपने फ़ोन की जो मेन बोर्ड है उसे निकालना है और फिर उसकी जो CPU है और मेन IC है उसे हीट करना है 10 से 15 सेकंड तक, और फिर आपने अपना जो मेन बोर्ड है वापस फ़ोन में लगाकर चेक करना है। इधर मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके से। तो ये फ़ोन अभी ऑन हो गया है।